its principles and processes, right? Biotechnology, its principles and processes. We started with the revision yesterday, and we discussed that why this biotechnology is done, how this is done, and what are the benefits to the crops, right? And after that, we also discussed the tools. We started discussing the tools, and the tools mein humne pehla hi tool jo hai wo consider kiya tha, and that was the first tool, that is the restriction endonucleases, the enzymes which are used for cutting at the specific sites. And specific sites are the palindromic sites, जहाँ पे ये अपना एक्शन देते हैं. GA में जैसे एक्शन होता है, GAATTC palindromic site है for EcoR1. How these are named also, that also we discussed. What is the nomenclature? How is the naming of the restriction endonucleases is done? ठीक है, the first alphabet that is EcoR1 जैसे है. It's an important question और ये boards में आया हुआ है. ठीक है, like for example, अगर आपको question आता है कि there was like a particular there was a scientific study which was going on the making up of a recombinant like that which is made by the biotechnology RDNA technology. Then the person isolated one of the enzymes and named it as EcoR1. Under what basis he has named it as EcoR1? ऐसा कुछ question आ सकता है, ठीक है? तो उसमें आपने बताना है कि it has been named by using the rules say E, the first alphabet that stands for the species name. The first alphabet of a species name, that is the first alphabet of the enzyme name. ठीक है, then CO, that is the first two alphabets of the species name. Then R is the strain, that is the rough or the smooth, so it's rough strain. And this is the number of the isolated in the order, in an order of isolation of enzymes, what order isolation this has been made. This is the first isolation or the second or the third or so on. So this was the first isolation made from the same organism Eco, that is a Escherichia coli, right? So ये आपको इस तरह से भी कुछ भी घुमावदार question जो है, मतलब question में text जो answer है, देखो बेटा, that is not going to come outside your NGRD, है ना? It will be from your NGRD only. Whatever the text you have read or you have studied, उसी में से ही answers बनने हैं. लेकिन provided वो answers बस थोड़े से आपको technically question थोड़े technically सोचने पड़ेंगे, answers सोच के produce करने पड़ेंगे हमें, है ना? हम ऐसे ही नहीं बना सकते. ठीक है, तो बस इतना सा फर्क है हमारा. देन ये हो गया हमारे पास रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, हाउ दे वर्क, दैट इज दे वर्क इन द पैलिंड्रोमिक साइट्स ओनली. दीज आर व्हाई दे आर कॉल्ड एज अ रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस. अब जब डीएनए हमारा पूरा का पूरा हमने उसकी कटिंग करनी है, एट स्पेसिफिक साइट्स कट करना है. डीएनए इज क्वाइट वेरी बिग लेंथ, ठीक है, एंड वी नीड टू आइडेंटिफाई द जीन ऑफ इंटरेस्ट, जिसको हमने जैसे कल मैंने एग्जाम्पल लिया था, जिसमें हमने बोला था कि देयर इज the susceptible gene जो है उसको हटा दिया जाएगा, resistive gene जो है उसको लगा दिया जाएगा. अब susceptibility को हटा के resistivity को लगाना है, उसके लिए cutting तो हम कर देंगे, लेकिन हमें identify भी तो करनी पड़ेगी. We need to identify that gene of interest from the whole segment of the DNA. पूरा DNA में से हमें उस gene of interest को निकालना है, isolate करना है, ठीक है. So this is to be done by using the नेक्स्ट टेक्निक, यूजिंग द जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, दैट इज सेपरेशन एंड आइसोलेशन ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट्स, दिस इज द सेकंड. तो हमारे पास सेकंड टूल भी यही आता है, जेल इलेक्ट्रोफोरेटिक यूनिट, ठीक है. एंड दिस इज सेपरेशन एंड आइसोलेशन ऑफ द डीएनए इज मेड थ्रू सेपरेशन एंड आइसोलेशन ऑफ डीएनए, दैट इज डन थ्रू दिस पर्टिकुलर यूनिट विच इज कॉल्ड एज अ जेल इलेक्ट्रोफोरेटिक यूनिट. And the process is called as gel electrophoresis. Okay, so this is the technique which is used for separating and isolating the DNA, that is into the fragments. Okay, fragments में हमने इसको काटना है, तोड़ना है और arrange करना है, separate करना है, isolate भी करना है of the DNA fragments. Separation and isolation of the DNA fragments. Okay, so this is the done through the technique. This is gel electrophoresis. अब gel electrophoresis में हमारे पास क्या है? There is the gel electrophoretic unit, and this unit has the wells on one side. DNA, what is the nature of the DNA? They are positively charged or negatively charged? They are positively charged or negatively charged? DNA, anyone? Raise your hand. What is the nature of the DNA? They are positively charged or negatively charged? Anji Shivam. मैम नेगेटिवली चार्ज. डीएनए आर नेगेटिवली चार्ज्ड एंड दे विल बी अट्रैक्टेड टुवर्ड्स व्हिच पोल देन? पॉजिटिव की तरफ होगा, कैथोड की तरफ. पॉजिटिव, पॉजिटिव पोल की तरफ ये आएंगे, एंड द पॉजिटिव पोल इज कैथोड और एनोड. इट्स कैथोड और एनोड.
हाँ जी पॉजिटिव पोल की तरफ ही अट्रैक्ट होंगे, ये नेगेटिवली चार्ज खुद में होते हैं। हाँ जी तुषार, तुषार हाँ जी बोलो। एनायंस आर अट्रैक्टेड टुवर्ड एनोड, ना एनोड इज अ, मैं तो कुछ नहीं बोल रहा। नहीं कैथोड इज पॉजिटिवली चार्ज्ड और एनोड इज पॉजिटिवली चार्ज्ड। एनोड पे इकट्ठा होता सारा, एनोड पॉजिटिवली चार्ज्ड होता है ना। शिवम वाज सेइंग कैथोड है। शिवम हाँ जी शिवम, नहीं नहीं मैम वो कैथोड तो मैं ऐसे बोल रहा था, एनोड ही है। एनोड ही होता है ना, मुझे आपने कंफ्यूज कर दिया। एनोड पॉजिटिवली चार्ज्ड है, ठीक है। सो दिस इज अ डीएनए दैट इज प्लेस्ड बेसिकली ऑन द नेगेटिव पोल ऑफ दिस इलेक्ट्रोफोरेटिक यूनिट व्हिच इज द वेल्स, ठीक है। वेल्स के अंदर इसकी लोडिंग करवा दी जाती है एंड दिस इज द टब लाइक स्ट्रक्चर। इट इज लाइक इसका थोड़ा सा डेप्थ होता है, तो इट इज ऑल फिल्ड विद द एग्रोज जेल दैट इज द एगर मटेरियल। इसके अंदर जो है वो सारा डाल दिया जाता है, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसी की वजह से इसको जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस बोलते हैं। जेल जेल मटेरियल यूज करता है एज अ बेस, ठीक है। अब जब करंट फ्लो करेगा, ठीक है, सो ऑल द नेगेटिवली चार्ज्ड जितने डीएनए इसके अंदर रखे हमने इन द वेल्स, दे विल बी ऑल अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिव पोल, ठीक है। सो दे विल बी रनिंग आउट ऑफ दीज वेल्स एंड दे विल बी सेपरेटेड हेयर। डिपेंडिंग अपॉन देयर डेंसिटी दे विल बी लोकेटेड एट द डिफरेंट प्लेसेज एंड द डिफरेंट पोजिशंस, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि ये सारे छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स की फॉर्म में बन जाएंगे और ये सारे फ्रेगमेंट्स जो हैं ये सेपरेट हो जाएंगे। अकेला अकेला फ्रेगमेंट जो है वो हमें नजर आना शुरू हो जाएगा। एक्सपोज्ड टू द यूवी रेडिएशंस एंड प्रोवाइडेड विद इथिडियम ब्रोमाइड वी कैन सी दीज डीएनए एज ब्राइटली ऑरेंज कलर्ड, यू कैन से द सब्सटेंसेस प्रेजेंट विद इन द एग्रोज जेल। तो ब्राइट ऑरेंज कलर इनको मिल जाता है डीएनए स्ट्रैंड्स को, जिसकी वजह से हम इजीली इनको आइसोलेट भी कर सकते हैं। सेपरेट कर दिया हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस की वजह से, उनकी नेचर्स की वजह से। इलेक्ट्रॉनिकली जो इसका नेचर है दैट इज पॉजिटिवली चार्ज्ड यूनिट की तरफ ये जाएगा। फ्रॉम दिस बीइंग नेगेटिवली चार्ज्ड इट विल बी गोइंग टू द पॉजिटिवली चार्ज्ड पोल। सो दीज आर सेपरेटेड इनटू द फ्रेगमेंट्स आर सेपरेटेड, ठीक है, अलग अलग हो गए, दूर दूर हो गए। नाउ इट इज वेरी इजी टू पिक वन सेगमेंट एंड टू स्टडी इट, ठीक है, एंड टू फाइंड फॉर द जीन ऑफ इंटरेस्ट, राइट। तो जीन ऑफ इंटरेस्ट को लोकेट करना इट इज वेरी वेरी इजी नाउ फ्रॉम दीज स्मॉलर फ्रेगमेंट्स ऑफ द डीएनए। सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द टूल्स विच इज यूज एज द जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, द टेक्निक और द इलेक्ट्रोफोरेटिक यूनिट दैट विच इज यूज फॉर द आरडीएनए टेक्नोलॉजी विच मेक्स द डीएनएज जीन ऑफ इंटरेस्ट पॉसिबली इजी to be isolated and separated from others, ठीक है। अब ये सारा कुछ तो हमारे पास डीएनए के साथ हो रहा है। अभी डीएनए हमने होस्ट के डीएनए में से हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो निकालना है, फॉरेन डीएनए में से जीन ऑफ इंटरेस्ट लेना है और उसको हमने इंसर्ट करवाना है। तो इंसर्शन के लिए वी हैव स्पेशल यूनिट्स, दे आर द स्पेशल स्ट्रक्चर्स कॉल्ड एज द वेक्टर्स। वेक्टर्स अलग से एक तरह के हमारे पास टूल्स हैं। वेक्टर्स क्या है? दीज आर द व्हीकल्स और द करियर्स दैट विच कैरीज द foreign DNA material and they provide these foreign DNA material into the host cell. They help providing the foreign DNA material into the host cell. So they are the carrier types. They are only carrying the genes, okay, carrying the gene of interest or the vehicle to carry the gene of interest from foreign to host. ठीक है, foreign DNA को उठा के host के अंदर लेके जाना है और वहां जाके ligation करेंगे। वह ligation बाद का काम है। लेकिन वेक्टर क्या होना चाहिए? व्हाट शुड बी अ प्रॉपर, यू कैन से एन आइडियल वेक्टर। आइडियल वेक्टर के करेक्टरिस्टिक्स क्या होने चाहिए? सबसे पहला तो आइडियल करेक्टर क्या है इसका? इट शुड हैव अ ओआरआई एंड दैट आल्सो प्रेफरेबली अ सिंगल ओआरआई, ठीक है। दैट इज द ओरिजिन ऑफ रेप्लीकेशन। ओरिजिन ऑफ रेप्लीकेशन इसके पास होना चाहिए, वेक्टर के पास, क्योंकि जहां से ये ओपन होगा, इट्स अ जो मेजरली यूज होते हैं वेक्टर्स, दे आर मेजरली यूज इज द प्लाज्मिड। What is a plasmid? Otherwise, the bacteriophages are also there. What are the plasmids? Plasmid kya hai? What is the structure and where it is found? What is plasmid and where it is found? Anji? What is a plasmid and where it is found? Raise your hands. What is a plasmid and where is it found? Anyone? What is a plasmid? This, so you have already studied in the chapter, also from your 11th class, from your 9th class also you might be knowing what is a plasmid. Anyone? Anji Tushar. Extracellular DNA material in prokaryotes.
सर्कुलर डीएनए मटेरियल, एक्स्ट्रा सर्कुलर. यू आर वेरी नियर. शिवम मैम, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो होता है बैक्टीरिया में मिलता है. यस, इट इज एन एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल. डीएनए जो बैक्टीरिया होता है उसका अपना ये न्यूक्लियस जो है न्यूक्लियोइड की प्रेजेंस में, मतलब न्यूक्लियोइड की फॉर्म में विदाउट द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये तो पढ़ा ही है. इसका ये अपना डीएनए क्रोमोसोम्स है ना बैक्टीरिया के अपने, लेकिन उसमें एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर भी होता है विच इज द एक्स्ट्रा डीएनए, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटीरियल. इस तरह से राउंडेड प्लाज्मिड भी पड़े होते हैं बैक्टीरियल सेल्स के अंदर. तो प्लाज्मिड क्या है? इट्स एन एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटीरियल फाउंड इन द बैक्टीरियल सेल्स विच कैरीज सम स्पेशल जीन्स. ठीक है, सम स्पेशल जीन्स लाइक दैट ऑफ द एंटीबायोटिक रेजिस्टिव जीन्स. ठीक है, तो ये रेजिस्टिव जीन्स लेके इसके अंदर स्पेशल फीचर्स जो इसके अपने क्रोमोसोम्स के अंदर नहीं होते, जो अपने न्यूक्लियॉइड के अंदर नहीं होते, वो इस प्लाज्मिड के अंदर होते. तो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है ये. ठीक है, एंड इट इज सर्कुलर इन नेचर. तो सर्कुलर नहीं होता इसको तुषार, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल बोलते हैं. सर्कुलर स्ट्रक्चर है उसका, इट इज नॉट लीनियर एज इट्स ओन क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर इज लीनियर, बट द प्लाज्मिड इज सर्कुलर. ओके, सो दिस इज अ प्लाज्मिड दैट इज अ वेक्टर विच इज यूज्ड मोस्ट कॉमनली. द प्लाज्मिड्स आर यूज्ड एज अ वेक्टर्स. तो इसका फीचर क्या होना चाहिए, एक आइडल वेक्टर का फीचर क्या होना चाहिए? सबसे पहले उसके अंदर ओआरआई होनी चाहिए. ORI जो है दैट इज अवर रीजन ऑफ रेप्लीकेशन, की ये रेप्लीकेट कहाँ से करना शुरू करेगा? एक साइट यहाँ पे ओपन करने लायक हो ताकि ये अपनी वहां से जब ये रेप्लीकेशन करेगा, सपोज जैसे ये पूरा वेक्टर है, दिस इज द वेक्टर से. ठीक है, एंड इट रेप्लीकेट्स फ्रॉम दिस साइट. ठीक है, दिस इज द ORI दैट इज अवर रीजन ऑफ रेप्लीकेशन. इफ यू फिक्स द जीन ऑफ इंटरेस्ट हेयर आउट हेयर, देन वॉट इज गोइंग टू हैपन? जब ये होस्ट सेल के अंदर जाएगा, वहां जाके इसको छोड़ना भी है ना जीन ऑफ इंटरेस्ट को, तो ये रेप्लीकेशन दे रहा है. दिस इज द होल सेट इज गोइंग टू गिव द रेप्लीकेशन, बट व्हेन इट रीचेस टू दिस साइड इट विल बी जस्ट थ्रोइंग आउट इट्स एक्स्ट्रा मटेरियल. जो एक्स्ट्रा जीन्स ये लेके आया है, इसको ये रिमूव कर देगा, डिस्कार्ड कर देगा और अपने दोनों एंड्स को वापस सील करवा देगा. तो दिस इज हाउ इट डिलीवर्स द एक्स्ट्रा फॉरन डीएनए इन टू द होस्ट सेल. ठीक है, एंड अपना स्ट्रक्चर इसने वापस फिर से कंप्लीट कर लेना है. ठीक है, सो दैट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ ORI. व्हाई इट रिक्वायर्स ORI? दैट इज सो दैट इट कैन डिलीवर द दिस पर्टिकुलर जीन ऑफ इंटरेस्ट और द डीएनए फ्रेगमेंट इनटू द होस्ट सेल इजीली. ठीक है, सेकंड इसके अंदर होने चाहिए सिलेक्टेबल मार्कर्स. सिलेक्टेबल मार्कर्स क्या है? जैसे अभी मैंने बोला कि दे हैव द स्पेसिफिक जीन्स लाइक दैट ऑफ द रेजिस्टिव जीन्स, दैट इज एंटीबायोटिक रेजिस्टिव जीन. For example, there is ampicillin resistivity, tetracycline resistivity, or kanamycin resistivity. Okay, so these are the antibiotics, and they also provide some resistance to it. Okay. अब ये selectable marker की तरह act करते हैं. Marker क्या होते हैं? जो हमें highlighted mode में बता देते हैं कि यहाँ पे recombination हुआ है या नहीं. Selectable markers जो होते हैं, they are basically to isolate the recombinants from the non-recombinants. मतलब जिनके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है. रिकॉम्बिनेंट्स यहाँ पे नहीं लिखो गया, ट्रांसफॉर्मेंट्स लिख लो. तो ट्रांसफॉर्मेंट्स मतलब जिनके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है या जिनके अंदर नहीं हुआ है. ठीक है, तो उनको अलग अलग करने के लिए, ट्रांसफॉर्मेंट्स को नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स में से अलग करने के लिए, जहां ट्रांसफॉर्मेशन आई है कि नहीं आई है ये ढूंढने के लिए सिलेक्टेबल मार्कर्स जो है वो यूज किया जाता है. ठीक है, कल्टिवेटिंग ऑन द प्लेट्स, अगर हम उसको प्लेट्स पे ग्रो करें रेजिस्टिविटी प्लेट्स में, तो ये ट्रांसफॉर्मेंट्स जहाँ चेंजेस आ चुकी हैं तो रेजिस्टेंस वाले करेक्टर्स उसने लॉस्ट किए या नहीं किए, उसके बिहाफ पे ये सिलेक्टेबल मार्कर्स जो हैं वो यूज किए जाते हैं. एक्चुअल में क्या है कि हम लोगों ने जब ये कल्चर बनाया, सिंपल सेंस में अगर इसको समझें हम, तो हमने कल्चर बनाया, हमने ढेर सारे सेल्स लिए थे, ढेर सारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को हमने उन सेल्स के अंदर हमने कल्टिवेट कर दिया, बिकॉज हमने एम्पलीफिकेशन भी करना है. जीन ऑफ इंटरेस्ट यहाँ से आइसोलेट किया, वो एक था, उसको एम्पलीफाई करोगे, स्टेप नेक्स्ट आएगा दैट इज बाय द PCR. अब कितने सारे हमारे पास जीन ऑफ इंटरेस्ट हैं, कितने सारे हमने सेल्स जो है आइसोलेट करवा के अलग करके इकोलाई वाले सेल्स के अंदर इंट्रोडक्शन करवा दिया, ट्रांसफॉर्मेशन करवा दिया. अब ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है कि नहीं हुआ है ये भी तो वेरी करता है. ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे के सारे जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट हो चुकी होंगी सारे के सारे इकोलाई सेल्स के अंदर, ऐसा जरूरी नहीं है. तो जिन सेल्स में हुआ है या जिनमें नहीं हुआ है हमें उनको सेपरेट करना पड़ेगा. अगर तो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है तो दे आर ऑफ अवर यूज, जब ट्रांसफॉर्मेशन ही नहीं हुआ तो हमने उनके ऊपर टाइम क्यों वेस्ट करना है ना, तो उनको सेपरेट करना पड़ेगा. तो सेपरेशन के लिए हमारे पास सिलेक्टेबल मार्कर्स काम में आते हैं, एंड बेस्ट सिलेक्टेबल मार्कर्स आर द अवेलेबल ऑन द प्लाज्मिड, दे आर इन द फॉर्म ऑफ द एंटीबायोटिक रेजिस्टिव जीन्स. ठीक है, नेक्स्ट इज अ
क्लोनिंग साइट. अब क्लोनिंग साइट भी इसकी होनी चाहिए, प्रेफरेबली वन, एक ही साइट होनी चाहिए क्लोनिंग साइट, जहां पे हम लोग क्लोनिंग मतलब जहां पे एक्स्ट्रा फॉरेन मटेरियल जो है वो एड ऑन कर सके. अगर सपोजिंग इसी को आर वन में, सॉरी ये जो हमारा हमने प्लाज्मिड अभी बनाया था, उस प्लाज्मिड में मैंने अगर इको आर वन इंट्रोड्यूस करवा दिया उसके कल्चर में, और उसकी वेरियस साइट्स हैं, पूरा का पूरा ये हमारे पास एक प्लाज्मिड था, और जब इको आर वन इंट्रोड्यूस किया उसकी बहुत सारी एक्शन साइट्स है, इको आर वन की बहुत सारी एक्शन साइट्स है, तो ये क्या करेगा, इको आर वन ने तो जाके यहाँ पे कटिंग कर दी, और इसने छोटे छोटे से कितने सारे फ्रेगमेंट्स बना दिए, कितने सारे यहाँ पे फ्रेगमेंट्स बन गए. यहाँ पे इसके अपने स्ट्रक्चर की डिस्टॉर्शन के कितने चांसेस हैं, जब डीएनए को कट किया जाता है उसके ब्लंट एंड्स बन जाते हैं, ये जो ब्लंट एंड्स होते हैं वो स्टिकी होते हैं, दे कैन स्टिक इन एज सून एज पॉसिबल, मतलब जैसे ही ये ब्लंट एंड्स अवेलेबल हुए, अगर तो कोई और फॉरन मटीरियल होगा तो वो बीच में आ जाएगा, नहीं है तो ये आपस में ही स्टिकी एंड्स दोबारा फिर से रीज्वाइन कर जाते हैं, ठीक है. पर इतने सारे स्टिकी एंड्स हैं तो ये तो अपना ही स्ट्रक्चर डिस्टॉर्ट कर देंगे, अगर मोर देन वन क्लोनिंग साइट्स होंगी तो, ठीक है. तो वो पॉसिबिलिटी हमारे लिए और ज्यादा अलग रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकती है, क्योंकि जीन्स के स्ट्रक्चर डिस्टॉर्ट हो जाएंगे, ठीक है. तो प्रेफरेबली इट शुड हैव ओनली अ सिंगल क्लोनिंग साइट, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल जैसे PBR322 है, सो इट हैज द क्लोनिंग साइट्स, सेपरेट क्लोनिंग साइट्स, डिफरेंट डिफरेंट क्लोनिंग साइट्स है इसके पास, इको आर वन के लिए, साल वन के लिए, PVU1 है, हम लोगों ने लेबल किया, दैट इज डिफरेंट ऑफ द साइट्स आर अवेलेबल इन द डिफरेंट ऑफ द enzymes, ठीक है, oh, sorry, in the different of the selectable sites, clear? Here if I say that this is, let's say, the structure of the PBR322, there is some ORI site, ठीक है, यहाँ पे tetracycline site है, tetracycline resistive site है, this is tetracycline resistive, and somewhere here there is a ampicillin resistive, ये दो genes हैं. Tetracycline resistive में there is a site of BAMH1 also, ठीक है, there is a restriction endonuclease, that is BAMH1. BAMH1 अगर हम introduce करते हैं तो वो यहाँ कहीं पे इसकी resistivity site के अंदर जाके action करेगा और उसको तोड़ देगा, वहां से खोल देगा, है ना, खोलेगा ना. अगर मैंने ये plasmid culture medium में grow किया, उसमें मैंने ये BAMH1 डाल दिया, BAMH1 ने क्या किया, अपनी specific site पे cutting कर देनी जाके. Specific site इसकी कहाँ पे है, tetracycline resistive gene के अंदर, ये पूरा जीन है, ये इतना उसका, ये यहाँ से यहाँ तक पूरा जीन है tetracycline resistive, तो इसकी वजह से ये resistive था अभी तक, ठीक है. अगर आप इसको tetracycline plates पे अगर grow करते हो, इसको आप लोग grow करोगे तो ये resistance show करेगा, यानी कि इस antibiotic के साथ इस bacteria के ऊपर कोई action नहीं होगा, ये kill नहीं होंगे, ये जिंदा रहेंगे, survive करेंगे अभी तक, ठीक है, अभी तक जब तक action नहीं किया. अब इसके बाद जब हमने BAMH1 डाल दिया, इसने यहाँ पे कटिंग कर दी क्योंकि उसका काम है, BAMH1 ने क्या करना है, अपनी स्पेसिफिक साइट पे जाके कटिंग कर दिया, ये खुल गया पूरा प्लाज्मिड का स्ट्रक्चर, यहाँ से ओपन हो गया, स्टिकी एंड्स हैं, और हमारे कल्चर में प्रेजेंट था हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट जिसको कैरी करवाना था. अब वो जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, फॉरन है या जो भी, होस्ट वाला तो नहीं भेजोगे, फॉरन ही होगा, उस जीन ऑफ इंटरेस्ट को मैंने इस ओपन साइट पे इम्प्लांट करवा दिया, यानी कि इसके अंदर इंट्रोड्यूस करवा दिया, इट हैज बिन इंट्रोड्यूस्ड हियर, ठीक है. स्टिकी एंड था जो ऑलरेडी इंट्रोड्यूस्ड ये वाले जीन्स हैं, वो क्या करेंगे, जैसे स्टिकी एंड्स अवेलेबल होंगे वो भी आके बीच में यहाँ पे फंसते जाएंगे, दैट इज उनके अंदर इनकॉर्पोरेट होते जाएंगे, डन. अब इस जीन का अपना फीचर लॉस्ट हो गया, क्यों, क्योंकि वो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन तो एक तरह की थी, वो तो अपने आप में एक कंप्लीट जीन थी, ये हमारा सेम, मैं शेडेड पोर्शन से शो कर देती हूँ, दिस इज द टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन, ये जितना शेडेड है, पर ये बीच में क्या है, ये तो उसकी स्ट्रक्चर को डिस्टॉर्ट कर गया. जब स्ट्रक्चर डिस्टॉर्ट हो गया तो इसका फीचर भी डिस्टॉर्ट हो जाएगा, दैट इज इट बिकम्स अ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टिव नहीं है, अब ये ससेप्टेबल है, ये एम्पीसिलिन को रेजिस्टेंस शो करेंगे, सर्वाइव कर जाएंगे, पर टेट्रासाइक्लिन में खुद ही खत्म हो जाएंगे. टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक का इंट्रोडक्शन दिया तो अब ये मर जाएंगे, अब ये किल हो जाएंगे ये वाले बैक्टीरिया, क्यों, क्योंकि उसका अपना जीन का जो फंक्शन था वो खत्म हो गया, ठीक है. तो यहाँ पे एक कंसेप्ट आता है, दैट इज ऑफ द इंसर्शनल इनएक्टिवेशन. दिस इज व्हाट इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, इंसर्शन ऑफ एन एक्स्ट्रा जीन पेयर लीडिंग टू इनएक्टिवेशन ऑफ द सेम जीन, ठीक है. किसी भी एक जीन का इंट्रोडक्शन से जो ऑलरेडी प्रेजेंट जीन है उसका फीचर डिस्टॉर्ट कर देना,
इंसर्शन की वजह से इनएक्टिवेट कर देना, दैट इज कॉल्ड एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। समझ आई इंसर्शनल इनएक्टिवेशन? हाँ जी, क्लियर हुआ? ठीक है, जब भी ये इंसर्शनल इनएक्टिवेशन पॉसिबल हुई तो यहां अगर तो हमारी स्पेसिफिक साइट के अंदर हम जीन को इनकॉर्पोरेट कराने के लायक बन पाए हैं, यानी अगर वो सेल्स क्रिएट हो पाए हैं जहां पे हमारी स्पेसिफिक साइट के अंदर एक्शन हो गया है, उनको हम बोलेंगे रिकॉम्बिनेंट्स। यानी अब ये जो प्लाज्मिड आपको नजर आ रहा है जिस भी सेल का, तो ये क्या है, ये एक रिकॉम्बिनेंट है। रिकॉम्बिनेंट क्यों है? क्योंकि इसने एक पर्टिकुलर साइट के ऊपर अपनी इनकॉर्पोरेशन कर ली है। अगर सपोजिंग BAMH1 ओपन होता, लेकिन वो जीन BAMH1 के एक्शन से प्लाज्मिड ओपन होता, लेकिन वो जीन बीच में आके नहीं इनकॉर्पोरेट कर पाता, वापस फिर यही कंबाइन कर जाते, तो वो क्या बनते? नॉन रिकॉम्बिनेंट्स। उनको हम क्या कहते हैं? नॉन रिकॉम्बिनेंट्स। यहाँ पे ओपन तो हुआ, एक्शन तो हुआ BAMH1 का, लेकिन जीन ऑफ इंटरेस्ट बीच में आ ही नहीं पाई, वो है नॉन रिकॉम्बिनेंट। नॉन रिकॉम्बिनेंट्स दोनों प्लेट्स पे ग्रो करेंगे, दोनों में सर्वाइव करेंगे। अगर आप पहला कल्चर लगाते हो एम्पीसिलिन का, उसमें भी सर्वाइव करेंगे, टेट्रासाइक्लिन का, उसमें भी सर्वाइव करेंगे। लेकिन जो रिकॉम्बिनेंट्स हैं वो सिर्फ एम्पीसिलिन में सर्वाइव करेंगे, टेट्रासाइक्लिन में सर्वाइव नहीं करेंगे। सो दे आर द रिकॉम्बिनेंट सेल्स, रिकॉम्बिनेंट्स जिनमें स्पेसिफिक साइट के ऊपर रिकॉम्बिनेशन हो गया है। स्पेसिफिक साइट कौन सा? एंटीबायोटिक रेजिस्टिव जीन है जैसे, लेकिन साथ ही साथ वहां पे उस जीन का एक्शन भी खत्म हो जाता है। दिस इज व्हाट कॉल्ड एज अ इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। क्लियर हुआ? सो क्लोनिंग साइट एक होना चाहिए। रिकॉम्बिनेंट्स को नॉन रिकॉम्बिनेंट से अलग कैसे करना है, प्लस इंसर्शनल इनएक्टिवेशन क्या होता है, ये तीनों का आंसर यहाँ पे है इस पैराग्राफ ऑफ योर एनसीईआरटी बुक में। एंड दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ, ठीक है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ, क्योंकि बोर्ड्स में इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बहुत बार ही आई है। रिकॉम्बिनेंट को नॉन रिकॉम्बिनेंट से कैसे अलग करोगे आप, कैसे कौन से कल्चर प्लेट्स लगाओगे, वो क्वेश्चन बड़ी बार ही आया है। क्लोनिंग साइट क्या होता है, कितनी होनी चाहिए और ज्यादा क्यों नहीं हो सकती, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। तो ये वाला पैराग्राफ आपका, ये वाला टॉपिक जो, ये वाला पॉइंट है आपका आइडल फीचर्स ऑफ द आइडल वेक्टर, उसमें ये वाला जो पॉइंट है ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, ये क्लियर हुआ आपको? किसी को कोई डाउट है यहाँ पे? क्लोनिंग साइट, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन और रिकॉम्बिनेंट्स को नॉन रिकॉम्बिनेंट से अलग कैसे करना है, ठीक है। So this was the third feature, and what is the fourth feature? That is fourth feature में हमने क्या किया, disarmed pathogens बना रही है। यानी कि हमने pathogens लिए जो pathogenic action करते थे, जो अपनी ही machinery use करते थे, उनको कोई guidelines नहीं देने की जरूरत पड़ी, ठीक है। जैसे agrobacterium tumefaciens है, it had its own plasmid which is going to induce some of the ट्यूमर्स इन द प्लांट सेल्स, प्लांट्स के अंदर, सेल्स के अंदर ट्यूमर्स क्रिएट करते थे, इन्फेक्शियस थे, पैथोजन थे, प्लांट को खराब कर रहे थे, ठीक है। लेकिन अब हमने क्या किया, हमने उसी की नेचुरल मशीनरी को यूज करके, जो बायोटेक्नोलॉजिस्ट हैं, जो लोग इसके साथ डील कर रहे हैं, उन लोगों ने क्या किया, उसी की नेचुरल जो मशीनरी है, आप यहाँ पे डिसआर्म्ड पैथोजन की तरह भी लिख सकते हो इसकी हेडिंग, यहाँ सिंपल लिख सकते हो द पैथोजन्स और द वेक्टर्स विच आर against the particular growth of the plant or the animal, but now they have been used as the you can say for transferring of our gene of interest, ठीक है, that is for the plant or the animal। इनमें क्या हुआ, example मैंने लिया agrobacterium का, agrobacterium के अंदर एक plasmid था, वो plasmid plant के अंदर डाल देता था, वहां पे उसके cells जो है वो tumorous हो जाते थे, मतलब वो tumors induce करता था अंदर उसका plasmid, plant cell के अंदर जाके, normal healthy plants के अंदर जाके, पर वो पैथोजन था, वो पैथोजन था तब तक के लिए जब तक ये अपना एक्शन क्रिएट कर रहा था। अब बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने क्या किया, आरडीएनए जब करवाई तो उन्होंने क्या किया, उसको डिसआर्म कर दिया। डिसआर्म मतलब उसके जो हथियार हैं वो छीन लिए, यानी उसका जो एक प्लाज्मिड जो कॉज कर रहा था डिजीज को, वो डिजीज खत्म करवा के अब उसने क्या किया, इसमें अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट इंट्रोड्यूस करवा दिया। उस जीन ऑफ इंटरेस्ट से इसका पैथोजेनिक एक्शन तो किल हो गया, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन होगी, पैथोजेनिक एक्शन किल हो गया, और जो अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसमें उनकी सेल्फ मशीनरी यूज करके न्यू होस्ट के अंदर इंट्रोडक्शन करवा दी, ठीक है। सो ये क्या हुआ कि पैथोजेंस की तरह एक्ट करने वाले ऑर्गेनिजम्स को भी यूजफुल बना लिया आरडीएनए टेक्नोलॉजी ने, ठीक है। ऑल्सो इन द केस ऑफ द एनिमल सेल्स, एनिमल सेल्स में जैसे रेट्रोवायरसेस होते, तो रेट्रोवायरसेस क्या करेंगे, दे आर ऑल्सो टू क्रिएट द
diseases, problems in the particular organisms, you know, in the particular animals. So those viruses, retrovirus, virus को भी एक तरह का use किया गया as a vector. एज अ वैक्टर यूज किया गया, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वैक्टर्स की बात कर रहे हैं, तो उसको भी एज अ वैक्टर यूज किया गया, ताकि जो उसके अंदर का जेनेटिक मटीरियल है, नाउ इट इज गोइंग टू इन्फेक्ट एज अ नेचुरल फॉर्म. जैसे वो पहले इन्फेक्ट करता था, वैसे ही इन्फेक्ट करेगा. उसकी मशीनरी खुद की यूज करवाई नेचुरल, लेकिन साथ में भेज दिया अपना चाहा हुआ जीन ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, जो वहां जाके इनकॉर्पोरेशन करेगा, एंड हेंस वहां जाके न्यू चेंजेस लेके आएगा ऑफ आवर ओन इंटरेस्ट. ठीक है, सो दैट इज ऑल्सो डन, राइट. सो दीज वर द फीचर्स ऑफ द वेक्टर्स, एंड फॉर द वेक्टर्स फर्दर हम लोगों ने वेक्टर्स में एक एग्जांपल किया था, दैट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द PBR322. PBR322 का खुद में ये आपका डायग्राम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. कई बार कलर डायग्राम ही बनाने बोल देते हैं, कई बार आपको ये डिफरेंट डिफरेंट साइट्स लेबल करने आ जाएंगी. ठीक है, दे विल लेबल दिस एज ए, लेबल ए बी सी डी जो भी यहाँ पे उन्होंने डाला है ना, और द साइट ऑफ एक्शन. जैसे मैंने यहाँ पे लाइन मारा था डैमेज वन, तो आपको लाइन आ जाएगा यहाँ पे, और आपको एक्शन पूछा जाएगा किसका क्रिएट हो रहा है इस एक्शन पे, सॉरी इस साइट पे किसका एक्शन क्रिएट हो रहा है. ठीक है, तो यहाँ पे पीबीआर 322 का स्ट्रक्चर भी बहुत बार ही आया हुआ है इस चैप्टर से, पिछले पेपर्स में सप्लीमेंट्री जो भी आपके सब्जेक्टिव पेपर्स होते थे उनमें. सो इस स्ट्रक्चर को भी अच्छे से पढ़ लेना, एंड द फीचर्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इज इट ओके, ऑल द थिंग्स दैट वी हैव डिस्कस्ड हियर, फाइन. हाँ जी, इज दैट ओके, एनी क्वेश्चन, एनी डाउट टू एनी वन. नेक्स्ट इज द समड अप व्यू ऑफ द ऑल द टेक्निक्स दैट विच इज द स्टेप्स दैट विच लीड्स टू द बायोटेक्नोलॉजी एज अ होल. A total of 6 steps are there, ठीक है, total of 6 steps are there. Before that, there is also vector को introduce करवाना into the host, वो भी technologies, वो भी techniques है. How to introduce the vector into the host, फिर उसके बाद हम summed up करेंगे, that is the biotechnology in 6 steps, right, the 6 steps of the biotechnology. How to introduce the vector, into the competent host. पहले तो हमें host को competent बनाना पड़ता है. How can we make the host as competent? Competent मतलब उसको receive करने लायक किस तरह बना सकते हैं हम, extra foreign DNA material receive करवाना है तो कैसे बना सकेंगे, कैसे एक host को competent host बनाया जाता है, anyone? हाँ जी, anybody? How can we make this as a competent host? By treating our host cell with the diacationic ions. ठीक है, जो हमारे पास diacationic ions यानी positively charged double ions जो होते हैं 2+ वाले, उनके साथ अगर हम इसकी treatment करवा देते हैं, then the host is basically made competent and ready to receive the foreign DNA into it, vector into it. तो होस्ट उसके अंदर जा सकता है. ठीक है, सो दिस इज बाय द डायकेटाइनिक आयंस. ठीक है, दिस इज बाय इंट्रोड्यूसिंग द होस्ट विद द डायकेटाइनिक आयंस, राइट. देन देयर आर सर्टन टेक्निक्स हाउ टू इंट्रोड्यूस अ फॉरेन डीएनए मटेरियल इनटू द सेल. जिस सेल के अंदर आपको डालना है वो अब कैसे करेंगे. हाँ जी, देयर आर डिफरेंट टेक्निक्स. फर्स्ट इज द हीट शॉक थेरेपी. व्हाट इज दिस हीट शॉक थेरेपी? हीट शॉक थेरेपी में क्या करते हैं? हाँ जी बेटा, व्हाट इज द हीट शॉक थेरेपी? रेज योर हैंड्स. बेटा ऑलरेडी आई हैव डिस्क्राइब्ड द चैप्टर एंड वी आर रिवाइजिंग दिस, एंड आई टोल्ड यू टू लर्न द थिंग्स फर्स्ट एंड रिवाइज द थिंग्स देन कम टू द क्लासेस. ओनली आई एम स्पीकिंग एंड यू पीपल आर जस्ट नम, यू पीपल आर स्पीकिंग नथिंग. Can anyone please say something? What is the heat shock therapy? What are the various techniques? Okay, name the techniques only. Kitni techniques padhi hain aapne, wohi bata do mere ko. Name the techniques. Anji Shivam. Shivam. Ma'am, ek electroporation padhi thi. Electroporation to isi ko hi bolte hain na, diacationic ion ke sath treat karwana host cell ko competent banana. और फिर माइक्रो इंजेक्शन वाली और बायोलिस्टिक गन वाली. यस, माइक्रो इंजेक्शन, बायोलिस्टिक गन, हीट शॉक थेरेपी, तीनों ही. चौथी क्या है? फोर्थ, स्क्रीनिंग. कल्चरिंग.
डिसआर्म्ड पैथोजेंस, यही वाला है चौथा टेक्निक, डिसआर्म्ड पैथोजेंस उनके साथ हम इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सो पहला है हीट शॉक थेरेपी। हीट शॉक थेरेपी में क्या करते हैं, आइस हीट एंड आइस ऑल्टरनेटिव हमने क्या करना है, कल्चर करना है, पहले आइस पे फिर हीट देना है 42 डिग्री सेंटीग्रेड का, फिर एकदम से फिर से आइस के ऊपर। जब आप इसको कल्चर करवाते हो सेल को तो वो इतना रिसीवेबल बन जाता है कि नाउ द न्यू ऑफ द डीएनए और द वेक्टर डीएनए दैट कैन बी इंट्रोड्यूस्ड इजिली इन टू द होस्ट सेल, ठीक है, दैट कैन बी इजिली इंट्रोड्यूस। सो नेक्स्ट विल बी डूइंग इट फर्दर इन द नेक्स्ट क्लास। यू प्लीज डू कंटिन्यू दिस चैप्टर एट होम ओनली, we are just going to revise the things, okay, and the things which are very very important I'll be explaining it in a bit, but the jo choti choti cheeze hain unko please jaldi jaldi se pehle revise kar lo taki hum log yahan pe revise kare, and tomorrow or day after we'll be discussing the questions and shifting to the next chapter, okay ji, thank you।